السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونعوذ بالله من الشرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى، صدق الله العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين المبين الكريم. لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بعد توحید کی مت والو شمع رسالت کے فرمانو، غوث و خواجہ کے چاہنے والوں، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانو، آئیے آغاز گفتگو سے قبل ہم اور آپ مل کر انتہائی خلوص و محبت کے ساتھ غمت حضرہ کی جانب طلبہ و حضور آقائے نامدار مدینہ کے تاجدار ہم غنی موکی غم مصاب جناب رحمتی مجتبیٰ محمد مصطفیٰ علیہ تحیت و ثنا صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ قدس پناہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معادن الجود والکرم علیہ و صحابہ و بارک وسلم. ایک مرتبہ پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا محمد طب القلوب والدوائیہ و عافی الابدان و شفائیہ و نور الابصار و ضیائیہ و علیہ و صحابہ دائما ابدا. رسول برکت کے لیے دوپڑے اللہم صلی علی سیدنا محمد و صلی علی سیدنا محمد علیہ علی سیدنا محمد لزدن حبی لبدا فریج بھی لقرب تکو دل حوار جو تنال و دل فغائی و غسم الخواب و یسف صلی اللہ مام بوجہ کریم و علی آلہ و اصحابہ کل لمحت و نفس بحضر کل معلوم لکی یا اللہ یا اللہ یا اللہ. حضرات، حضرت سیدنا موسیٰ نبی علیہ السلام کا ذکر خیر شروع ہے، جس میں ہم نے پچھلے ہفتے دیکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کے سامنے اپنی تمام تر نشانیاں بیان کر دی. آپ نے اسے وہ تمام نشانیاں دکھائی اور اسے بتا دیا گیا. آپ نے اسے ید بیضا کا معجزہ بھی دکھایا اور صوبان مبین کا، جس سے وہ بہت حیبت میں آئے، بڑی دہشت میں آئے. اب اسے تو خود اپنی جان کی بھی لالے پڑتے ہوئے نظر آئے، لیکن جس کی قسمت میں بدبختی ہی ہو، جس کی قسمت میں کفر ہو، اللہ نے فرمایا ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. وہ لوگ کی جن کی قسمت میں کفر ہے، تم انہیں کتنا ہی سمجھاؤ، انہیں ڈراؤ یا نہ ڈراؤ، وہ ایمان نہیں لائے. کیا ذریعہ بدبخت. لہٰذا قرآن نے کہا وَلَقَدْ أَرَيْنَهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا فَكَذَّبَ وَأَبَى، بے شک ہم نے اسے یعنی فرعون کو اپنی تمام نشانیاں دکھا دی تو اس نے جھٹلایا اور نہ مانا. یعنی کہ ہم نے اپنے موسیٰ کلیم اللہ نبی علیہ السلام کے ذریعے فرعون کو بہت سی اپنی قدرت و قوت، اختیار اور سلطنتیں، ابدیہ ازلیہ کی نشانیاں دکھائی، آفاق و انفاس کے دلائل دکھائے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی تقریر سے توحید کی معرفت کرائی، معجزات سے ہمارے نبی نے اپنے رسول ہونے کا ثبوت پیش کیا، اور پھر اس کے بعد بھی جو ہے تو اس فرعون کی ضد، تعصب، تکبر، ہٹ دھرمی کی وجہ سے دنیاوی عذاب کے وہ تمام نشانات، وہ آیات یعنی وہ تمام تر علامات اس کو دکھائی جو اس کی عبرت کے لیے کافی تھی، اور اس کا اس کی قوم، کافر قوم کا زمین باطنی اور قلب شعوری تسلیم کرتا تھا کہ ہم غلط ہیں اور موسیٰ علیہ السلام سچے ہیں. یعنی فرعون خود بھی اندرونی طور پر یہ محسوس کرتا تھا اور اس کی قوم بھی جان رہی تھی، چونکہ اتنے عظیم معجزے وہ دے چکے تھے تو وہ بھی سمجھ رہے تھے کہ یقیناً یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. بندرونی طور پر گھبرائے ہوئے تو وہ بھی سمجھ رہے تھے کہ ہم
गलत है, हम बातिल हैं, और मूसा अलैहिस्सलाम हक पर है, लेकिन अपनी जाह मनसब पर कुर्सी और हुकूमत और हुकूमती रौब और ओहदे और मरतबे छीन जाने का हर एक को डर था। फिरौन को डर था कि इनकी सल्तनत चली जाए, उसके दरबार में जो उसके हवाली थे बड़े बड़े मनसब और ओहदों पर फारिस थे, उन्हें डर था कि हमारे ओहदे चले जाएंगे। लिहाजा हामान शैतान के गलत मशवरे और बरगलाने की वजह से फकत बबा व अमान, यानी कि उसने इनकार कर दिया, चुपना। और किस तरह, इस तरह कि उसने मोजज़ात को चुपलाया, जादू कहा कि ये जो है तो जादू, मूसा अलैहि सलाम जो कर रहे हैं ये जादू है। लिहाजा ईमान लाने, कुफ्र छोड़ने, बंदा बनने से इनकार किया, तहजीब और इनाद से, जहालत वगैरह से उसने जो है तो अपनी हिमाकत का सबूत दिया। हालांकि अगर फिरौन ईमान ले आता तो इसमें उसी का फ़ायदा था, उसकी सल्तनत भी बाकी रहती, उसकी इज्जत भी बढ़ती, शान शौकत भी बढ़ती, लेकिन उसने ईमान न ला कर अपनी हलाकत को दावत दी। ईमान को कबूल ना करके उसने उन अजाबात इलाही को मोल ले लिया, अल्लाह से दुश्मनी मोल ले ली। लिहाजा फिरौन को 10 आयात दिखाई, 10 निशानियाँ फिरौन को हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने दिखाई। पहली मुलाकात में तकरीर और सिर्फ आसे का मौजूदा, जो पहली मुलाकात मूसा अलैहि सलाम की हुई तो उसमें मूसा अलैहि सलाम ने दलाइल बराही के ज़रिए से फिरौन को मजबूत कर दिया, उसे जो है तो ज़ेर कर दिया, आपके दलाइल को उसके पास कोई जवाब न रहा। और आसा मूसवी भी जो है तो आपने दिखा दिया। अब दूसरे जो मुलाकात हुई उसमें जो है तो फिर आसा का मुजज़ा जो सोमान नबी और यद बैजा ये भी दिखाया गया, और तीसरे में जो है मुकाबला वाली मुलाकात में आसा, यद बैजा और फिर वक्तन फौक्तन आने वाले अजाबा, जैसे हवा का तूफ़ान, मकड़ियों का हमला, जुओं की भरमार, मेंढकों की कसरत और हर शय खाने पीने उसका खून बन जाना, यानी वो जो भी खाते आप आगे सुनेंगे उनकी कैफियत, अल्लाह ने इस हालत में उनको पहुंचा दिया था कि पर ये जो फिरौनी है वो अगर खाना भी खाते तो वो खून बन जाता, पानी भी पीते तो खून बन जाता, कोई भी चीज़, और ठीक उसी वक्त में पन्नी इसराइल अगर कोई चीज़ खाते पीते तो उनका खाना सलामत रहता। ये लोग जो समझते थे बनी इसराइल को जहीर और हकीक समझते थे, जिनको अपने साथ बिठाना गवारा नहीं करते थे, उनके साथ खाने के लिए तैयार होते कि हमारा खाना खून बन जाता है, हम तुम्हारे बर्तन से खाएंगे। उसी एक बर्तन से जब फिरौनी कुलमा उठाता तो वो फिर खून बन जाता, लेकिन उसी बर्तन से जब जो है तो बनी इसराइल का शख्स खाना उठाता तो वो जो है तो खाना ही रहता, एक ही गिलास से थोड़ा पानी पीते, जब बनी इसराइल का शख्स पानी पीता तो वो पानी होगा, लेकिन जैसे ही फिरौन उस पानी को पीता तो वो खून बन जाता। यहाँ तक कि वो लोग मजबूर हो गए कि ठीक है तुम अपने मुँह में लुकमा डाल दो और तुम्हारे मुँह में से निकाल कर फिर हमको दो। जब तक वो लुकमा फिरौनियों को बनी इसराइल के मुँह में रहता वो अनाज रहता, गिजा रहती, लेकिन जैसे ही वो अपने मुँह से निकाल कर फिरौनियों के मुँह में डालते वो फिर से खून बन जाता। ऐसे अजाब के अंदर उनको मुब्तला फरमाया। तो लिहाजा उसके बाद कहे हर तरीके का गल्ला अनाज वगैरह इनके यहाँ सब खत्म, लिहाजा उनके पालतू जानवर तक के मरने लगे, अखीर में गर काफी, यानी कि उनको अल्लाह ने डुबो करके हलाक फरमा दिया। तो ये 10 आयात के जरिए फिरौन अभी तक डूबते वक्त तक आप आगे सुनेंगे कि उसके मामला क्या रहे। तो गज़ के सब कुछ उसको जो है तो दिखा और बता दिया गया, लेकिन फिरौन जो कि अजली बदबख्त था तो इन मुजज़ात को देखने के बाद भी वो इनकार कर गया कि नहीं ये सब तो मुजज़ा है, ये मुजज़ा नहीं है बल्कि तो जादू है। मूसा अलैहिस्सलाम को उसने जादू कर कहा, काला फिरौन ने कहा लिमलाई अपने उन हवारियों से हौलहू जो उसके इर्द गिर्द बैठे हुए थे, वो 500 कब्दी उसकी कौम के 500 सरदार जो जर्क वो वर्ग लिबास में और मुख्तलिफ जेवरों से आरास्ता व पैरास्ता हो करके सुनहरी कुर्सियों पर उसके पास में हमेशा बैठा कर देता, तो उनसे कहने लगा अपने हवार जो तो सरदारों से कहने लगा इन्ना हाजा बेशक ये जो है नसाहिरुन अलीम एक बहुत बड़ा दाना जादूगर है। माजा मूसा अलैहि सलाम को उसने सबसे बड़ा जादूगर करा, कहने लगा ये तो जादू है जो दिखा रहे और ये खुद सबसे बड़े जादूगर है, साहिरुन अलीम यानी कि जो अपने फन
जो अपने इल्म का ऐसा माहिर हो कि वो सबको मबहूत करके रखे। और यह दौर होगा अंबिया इस्लाम पर किस तरह के इल्जाम लगते रहे, आप सुने। तो बहरहाल यहां पर उसने हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के मोजज़ात को जादू और मूसा अलैहिस्सलाम को जादूगर कह दिया, क्योंकि उसे डर था कि अगर मैंने मूसा अलैहिस्सलाम को नबी मान लिया और उनके दिखाए हुए इन मोजज़ों को मोजज़ा तस्लीम कर लिया तो फिर तो मेरी हुकूमत चली जाएगी, मेरी खुदाई चली जाएगी, लोग मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आएंगे, उसके रब की बंदगी करेंगे। इसलिए उसने अपने डूबती हुई नैया को बचाने के लिए इस तरीके का सहारा लिया कि मूसा अलैहिस्सलाम भी जादूगर और वो जो दिखा रहे वो जादू है, तो अपनी कौम को बरगलाने लगा। अब देखो हर दौर में ये भी होता है कि जब कोई शख्स अपने बंदे मुकामी पर काबू नहीं पाता तो वो कौम को कैसे मुश्ताल करता है, कौम को कैसे भड़काता है, उकसाता है। तो उसने अपनी कौम को कहा युरीदू अन युखरिजकुम मिन अर्दिकुम, कहने लगा कि इसका इरादा ये है, ये यहाँ इसलिए आया है कि तुम्हें तुम्हारे मुल्क से निकाल, मूसा अलैहिस्सलाम का जो मकसद है वो तुम्हें तुम्हारे मुल्क से निकालना है, वो जादू के जरिए से ऐसा करना चाहते हैं। बिसही ही अपने जादू के जोर पर, अपने जादू के बलबूते पर, फमा सा पाऊ और बताओ तुम्हारे क्या है। अपनी कौम से कहने लगा कि देखो कि जो मूसा अलैहिस्सलाम है ये जादूगर और जो दिखा रहे ये जादू है, इनका मकसद ये है कि इस जादू के जरिए से ये तुम्हें मुल्क से निकाल देंगे और बनी इसराइल को ये मुल्क पर काबिज कर देंगे, मेरी जगह ये खुद ले लेंगे और तुम्हारी जगह बनी इसराइल को दे देंगे। आज मैं बादशाह हूँ तो मैंने तुमको इतनी बड़े बड़े मकाम बोलते और मर्तबे दे रखे हैं, अगर मूसा नबी पर अगर ये जो है तो सल्तनत पर काबिज हो गए और ये यहाँ के बादशाह बन बैठे तो ये तुम सबसे तुम्हारे मर्तबे और ओहदे छीन लेंगे और बनी इसराइल को इन मर्तबों और ओहदों पर फाइज कर देंगे, लिहाजा बताओ अब तुम्हारी मर्जी क्या है, तुम्हारी इस बारे में राय क्या। अपनी कौम से कहने लगा, ये हर दौर में होता है क्योंकि वो फिरौन के जो कभी किसी से मशवरा लेना बल्कि बात करना भी गवारा नहीं समझता था, अपनी खुदाई के शान के खिलाफ समझता था कि मैं खुदा हूँ, मैं बादशाह हूँ, मैं किसी से मशवरा क्यों करूँ, मैं किसी से राय क्यों लूँ। लेकिन जब उसे अपनी नैया डूबती हुई नजर आई, जब उसे अपनी हुकूमत खतरे में नजर आई, अपनी खुदाई खत्म होती हुई नजर आई, तब अपनी कौम से वो मशवरा ले रहा। सिर्फ उन हवारियों ही से नहीं बल्कि पूरी दरबार जो भरा हुआ था, एक बड़े से बड़े ओहदे से लेकर के कम से कम ओहदे तक जो शख्स फाइजा दरबार पर जो था, जो चपरासी था, उससे तक वो मशवरा ले रहा है कि बताओ तुम्हारी राय क्या। उसका मकसद ये है ताकि कौम को अपनी तरफ वाकिफ किया जाए, देखो हमारा बादशाह से मशवरा ले रहा, लिहाजा कौम मेरी तरफ आ जाए और फिर मेरे हक में फैसला करे और मूसा की तरफ ना जाए। ये उसकी पीछे उसकी सियासी सोच थी, आज भी ऐसा होता है, ये सब चीज़ों पर रोशन करूँगा। तो ये जो एक सियासी उसका नजरिया था कि किसी तरीके से कौम को धड़का कर उकसा कर अपने फेवर में कर लिया जाए और मूसा के खिलाफ उन तक को जो है तो खड़ा कर दिया जाए, चूँकि जब वो खुद जो है अपने आप को खुदा कहलवाता था, खुदा बन बैठा था, तो लिहाजा उसे यही था कि कौम को मूसा अलैहिस्सलाम से नफरत दिलाई जाए, कौम के दिल में मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ नफरत भर दी जाए ताकि फिर ये मूसा से नफरत करे, उसकी बात ना माने और मेरी जो है तो ये बात को माने और जो है तो मैं जो कहूँ ये वही करे। तो ये उसका नजरिया है, हर दौर में सियासी लोगों के यही नजरिया हो कौम को बरगलाने का, कौम को उकसाने का और अपने फेवर में करके अपने मद्दे मुकाबले को जेर करने का। तो लिहाजा अब जब उसने मशवरा तलब किया तो काल बोले हुए वो जो कबकी थे ना, वो जो कुर्सियों पर बैठे हुए थे उसके बड़े बड़े सरदार, वो कहने लगे अरजी व अखा, कहने लगे कि मूसा और उसके भाई हारून के मामले में थोड़ा गौर कर ले, थोड़ी सोच विचार कर ले, उनके कत्ल में जल्दबाजी मत कर, उजलत मत कर जब तक कि उनका झूठ वाज़े ना हो जाए, ताकि तेरे इबादत गुजार तुझसे बदगुमान ना हो और बाद में तुझे पछताना ना हो। देखो उन्होंने मशवरा कह दिया, कहने लगे ठीक है मूसा को तो कत्ल कर, इसमें कोई दो राय नहीं,
लेकिन कत्ल करने से पहले इस मामले पर थोड़ा गौर कर ले कि ऐसे ही तुमने कत्ल कर दिया है मूसा को, तो फिर ये होगा कि आगे चल के कुछ इसके मानने वाले कहेंगे कि देखो फिरौन ने तो बगैर फैसले बगैर सोच विचार किए बगैर कहेंगी ये जोर मूसा को कत्ल कर दिया, तो फिर तेरी ही दौर जो है तेरे खिलाफ हो जाए। तो ऐसा करके पहले माहौल बना मूसा के खिलाफ, मूसा के खिलाफ तमाम सबूत और गवाह इकट्ठे कर पहले मूसा को झूठा साबित कर दे, चाहे वो गलत तरीके की से क्यों ना हो उसके खिलाफ सबूत ला, उसके खिलाफ जो है तो तमाम गवाह खड़े कर और फिर उसके बाद मूसा को सब दरबार में झूठा साबित करने के बाद जो है तो उसे कत्ल कर। ये कर कि यह आदम का लिहाजा जो है पहले लगे कि ऐसा करके वस और ये काम करने के लिए करके भेज दे अपने सिपाहियों को फिल मदाइनी शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में, जो मिस्र है यहाँ के जो छोटे बड़े देहात है इलाके हर जगह अपने सिपाहियों को भेज ताकि वो वहाँ से हाशिरीन उन लोगों को जमा करना है, उन लोगों को इकट्ठा करना है जिनको याकूबा तेरे पास लेकर के आए बिल्कुल सहारी नली कि जो अपने वक्त के बड़े माहिर जादूगर। जब तू कह रहा है कि मूसा जादूगर है उसने जो दिखाया वो जादू है, तो ऐसा कर कि अपने मिस्र के मुख्तलिफ गोशे गोशे में उनके मिस्र के इतिहाद में भी शहर में भी जहां पर भी कोई जादूगर रहता हो तो अपने सिपाहियों को भेज कर उन तमाम जादूगरों को बुला लो और मूसा के साथ उनका मुकाबला करा और फिर मूसा जब हार जाए तो फिर ये साबित हो जाएगा कि मूसा जो है तो ये झूठे हैं, ये जादूगर हैं, इनका जादू बेकार है, इनका जादू नहीं चल सका, फिर उसके बाद इन्हें कत्ल कर। लिहाजा ये जो है तो उसने इस तरीके का उन लोगों ने पूरा प्लान बनाया कि मूसा को अगर कत्ल करना है तो उसके लिए पहले उसके खिलाफ मुकम्मल एक साजिश रची जाए। तो ये हर दौर में हर बीवियों के साथ के मामला होते आ रहे हैं कि उनके खिलाफ जो है तो मामला खड़े किए। इस दौर में अगर आप देखें ना दौरे हाजरा का जो फिरौन है वो भी यही चाहता है कि मुसलमानों को अगर ख़त्म करना है, मुसलमानों को मुल्क से निकालना है तो पहले इनके खिलाफ सारे सबूत कर दिए जाए, किसी भी तरीके से इनको किसी भी मामले में केस में फंसा दिया जाए, कभी लौ जिहाद का नाम लेकर के फंसाया जाए, कभी ये आतंकवादी कह करके फंसा दिया जाए, कहीं पर गावशी के नाम पर इन पर जो है तो मुकदमे चला दिए जाए, कहीं पर इनको जो है तो जुल्म और जिस तरीके से भी हो इन्हें छोटे बड़े मुकदमात में फंसाओ और उसके बाद इन्हें मुजरिम ठहराओ, इनके खिलाफ सारे गवाह सबूत लाओ और फिर ये साबित करो कि ये लोग आतंकवादी, ये लोग मुल्क के गद्दार, उसके बाद इनको कत्ल करते चले जाओ। ये हर दौर में हर सियासी लीडरों में यही शेवे कार होता है, उन्हें तो अपनी हुकूमत बचानी होगी, फिरौन को अपना तख्त बचाना था, फिरौन को अपनी हुकूमत और अपनी खुदाई बचानी थी, आज के दौर में फिरौन को भी अपना तख्त बचाना, अपनी हुकूमत बचानी है, तो किस तरह से मुसलमानों को फांसा जाए, उनमें झूठे मुकदमात दायर किए जाए, उनको उनके खिलाफ झूठे गवाह और सबूत बनाए जाए और उसके बाद उन्हें कत्ल किया जाए, मुल्क को बदल कर दिया जाए। ये हर दौर में होता चला। तो लिहाजा उस फिरौन ने भी यही किया, तो लिहाजा जब उसकी कौम ने उसको मशवरा दिया तो फिर वो कहने लगा قال اجئتنا لتخرجنا من ارضك بسحرك يا موسى, कहने लगा मूसा तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि अपने जादू के जोर पर हमें हमारे मुल्क से निकाल दो, तुम तो इतने सालों तक हमसे दूर रहे लिहाजा तुम जादू सीखते रहे, तुमको मैंने यहाँ पाला पोसा बड़ा किया, तुमने जो है तुम मेरे एक कपटी शख्स को मेरे बावर्ची को कत्ल कर दिया, उसके बाद तुम यहाँ से चले गए और अब तुम जादू सीखते रहे और अब 10 साल के बाद जब तुम लौट करके आ रहे हो तो अब तुम अपने जादू के जोर पर मुझसे मेरा मुल्क छीनना चाहते हो, मुझसे मेरा ओहदा छीनना चाहते हो, लिहाजा हम ही को हमारे वतन अजीज से निकालना चाहते हो अपने जादू के जोर पर, लिहाजा ऐसा जादू तो हमारे मुल्क के हमारे शहर के जादूगर भी दिखा सकते, वो भी लकड़ियों और रस्सियों को सांप बिच्छू जो चाहे वो बना सकते और आवाम के सामने हम तुम्हारे जादू की मिस्र जादू लेकर के लेकर आएंगे, फला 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 ना दियन कभी सीगरी मिस्र ही फज अल बैनन व बैनक मौईदन,
कहने लगे कि हम तेरे मिस्र तेरे जैसा जादू लेकर के आएंगे, जैसा तू जादू करता है ना, हम जादूगरों को लाएंगे, वो भी तेरे मुकाबले में जो है तो जादू दिखाएंगे। हालांकि फिरौन मोजज़ा मुसली दोनों को देख आशय मुसली यानी ये सुबह नबी और यदि पैसा, इन दोनों को देख कर वो हकीकत को समझ चुका था, वो अच्छी तरह से जान गया था कि मूसा जो है तो ये नबी है और ये जो दिखा रहे हैं ये मोजज़ा है, ये जो है तो कोई जादू नहीं है, ये कोई कर्तव्य नहीं है, शोभिदा नहीं है, लेकिन अपनी मबूदियत को उसे बचाना था, अपनी इलाहियत अपना तख अपनी खुदाई को बचाना था, लिहाजा इसलिए वो बढ़ चढ़ करके बातें करने लगा अपनी कौम पर, अपना रोल कायम रखने के लिए, अगर मैं कमज़ोर पड़ गया और मैंने ही मूसा के मामले में नरमी दिखा दी तो फिर ऐसा होगा कि मेरी कौम में जल्द नरम पड़ गए, तो वो जो है तो पहले ही पहले बढ़ चढ़ करके नफाजी करने लगा, पहले ही बढ़ चढ़ के जो है तो अपने बातें जो है तो बयान करने लगा ताकि लोग ये समझ सके कि फिरौन जो है तो वो कमज़ोर नहीं, बाकी वो खुदा है और वो हमें मूसा से बचा देगा, तो लिहाजा वो खुद भी घबराया हुआ था, लिहाजा उसने क्या किया, फजूनिया सहरत, तो उसने अपने सिपाहियों को भेज दिया, जाओ और जाकर के मुल्क के कोने कोने से गोशे गोशे से अपने शहर के अपने मुल्क के मिस्र से जितने भी जादूगर माहिर हैं उन सब को जमा कर करके लिया। एक रिवायत के मुताबिक उसके शाही नौकरों ने 70 या 72 हज़ार जादूगरों को जमा किया, लेकिन निकाली है उन्हें मालूम ताकि एक मुकर्रा वक्त पर जो है तो वो जमा हो जाए और फिर जो है तो मूसा अलैहिस्सलाम से मुकाबला हो सके। लिहाजा उसने कहा कि फजल बैना का मोहीदन कहने लगा कि मूसा अब ऐसा करो कि हमारे और तुम्हारे दरमियान में एक वादा मुकर्रर कर, एक दिन मुकर्रर कर लो कि किस दिन मुकाबला होना है, उस दिन न तुम फिरोगे ना हम फिरेंगे, ना हम इनकार करेंगे ना तुम इनकार करोगे, मुकाबला ऐसी जगह पर हो कि जो मकान सुआ हो, खुला हुआ मैदान, हमवार मैदान हो जहाँ से हर कोई उस तमाशे को आसानी से देख सके, उस मुकाबले को हर शख्स देख सके, लिहाजा ऐसी जगह जो है तो मुतय्यन कर लो वहाँ मुकाबला हो। लिहाजा उसने मूसा अलैहिस्सलाम के सामने की बात रखी। अब उसने जो है तो मूसा अलैहिस्सलाम से छह बातें कौन सी, सबसे पहली ये कि मूसा तुम जादू के जरिए मेरी सल्तनत छीनना चाहते हो, हालांकि यानी तुम पैगंबर नहीं बल्कि जादूगर हो, हालांकि फिरौन जानता था, उसे भी इतनी बात की समझ थी कि जादू के जोर पर कोई भी शख्स किसी की सल्तनत नहीं छीन सकता, सल्तनत छीनना तो दूर की बात है, कोई शख्स जादू के जोर पर किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचा सकता जल्दी, और ये कि उसकी जेब से वो कुछ निकाल भी नहीं सकता, बल्कि जादूगरों का हाल ये है कि वो करतब दिखाने के बाद अपना जादू दिखाने के बाद जो है अपना शोभिदा दिखा करके वो खुद लोगों के सामने हाथ फैला कर भीख मांगते हैं, आपने देखा होगा जो नज़रबंद का खेल होता है, ये जो सर्कसों में जादू दिखाए जाते हैं या कुछ खेल दिखाने वाले करतब दिखाने वाले आते हैं कि हम जो तो जादू दिखाएंगे ये करेंगे, वो सब एक नज़रबंदी होती है, नज़रबंद धोखा होता है, और अगर इनके पास इतनी ताकत होती तो ये खुद मुल्कों के बादशाह बन बैठे होते, ये खुद मुल्क के वजीर आजम को मुल्क के बादशाह को हटा कर जादू के जोर पर वो खुद बादशाह बन जाते, ये खुद अपने पास दौलत जमा ना कर लेते, तो इन जादूगरों के पास इतनी ताकत नहीं होती, बल्कि ये तो जादू दिखाने के बाद करतब दिखाने के बाद लोगों के सामने हाथ फैलाते, लाओ भाई तुमने जादू देखा जो है तो हमको जो है तो जो भी हो मुनासिब 5-10-15 रुपये में आपने छोड़ एक आधा आदमी उनका रहता है वो घूमता है, तो फिर और इस बात को अच्छी तरह से समझता कि मूसा का जादूगर है तो फिर वो तो जादू के जोर पर मेरे मुल्क छीन ही नहीं सकते, लेकिन उसे मालूम था कि मूसा जादूगर नहीं है बल्कि वो नबी है और वो जो दिखा रहे हैं मुजज़ा है, लेकिन उसे तो बचाना भी सल्तनत थी, आगे वो अपने आप को सच्चा साबित ही करना था, वो गिर कर भी टांग ऊंची करनी थी उसको, तो उसने वही किया। लिहाजा जैसा कि कुरान ने कहा आगे कि खुद फिरौन ने जिन जादूगरों को बुलाया तो उन्होंने फिरौन से सबसे पहला सवाल ये किया, कहने लगे قالوا فرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين, कहने लगे फिरौन हम तो करतब दिखा दे, हम तो जादू दिखाएंगे और अगर हम गालिब आ गए हम जीत गए तो फिर हमें इनाम में क्या मिलेगा, देख इन जादूगरों के लिए इनाम की बात,
कई जादूगरों ने भी अपनी मेहनत की बात की, अपना पैसा मांगने की बात की, लेकिन जादूगरों में इतनी ताकत होती भाई मूसा से मुकाबला करके मूसा से छोड़ दो ये तो फिरौन से मुकाबला करके उसी के तख्त पर बैठ जाए, लेकिन जादू में इतना जोर नहीं। लिहाजा उन्होंने भी मूसा के सामने यही बात रखी इसके सामने फिरौन के सामने कि हमें जो है तो इसके बदले में क्या दिया जाएगा। लिहाजा उसने अपनी हुकूमत की अपने बचाने के लिए अपने लोगों की ढारस बनाने के लिए सल्तनत का हर जादू घर जो लाठी साहब बना सकता है ये बात साबित करने के लिए उसने बहुत कुछ फेंकने बने। और उसने जो है तो पहली मुलाकात में जब मूसा ने सलाम ने से एक मुजज़ा दिखाई दिया था तो उसने हामान से और दीगर लोगों से मशवरा पहले कर लिया था, तो उसे उन लोगों ने बताया था कि मुल्क में ऐसे ऐसे जादूगर है कि जो रस्सी को भी सांप बना सकते हैं, इसलिए मूसा से घबराने की जरूरत नहीं है, बिंदास जो है तो चैलेंज कर उन्हें जो है तो तू मुनाजरे की जो है तो मुकाबले की उन्हें जो है तो दावत दे। अब लिहाजा तमाम तैयारियों तो हुई। तीसरी चीज़ जो उसने बात कही मूसा अलैहिस्सलाम से, अब ये देखिए यहाँ से जो बात आ रही है ये सियासत से ताल्लुक रखती है। फिरौन ने लोगों को सुनाते हुए कहा देखो थोड़ी जाना मिन अर्दिना, यानी कि तू चाहता है कि हम सबको जादू के जोर पर हमारे मुल्क से निकाल दें और खुद काबिज होकर खुद यहाँ का जो तो बादशाह बन जाए और बनी इसराइल को गुलामियत से निकाल करके उन्हें इस मुल्क के बड़े बड़े ओहदे उन्हें दे दें। और चौथी बात उसने यही कि अरे लोगों ये हमारी सरदारी छीन कर तुम्हारे मौजूदा ओहदे और मर्तबे और ऐशो आराम खत्म करना चाहता है, लिहाजा मुझे सिर्फ अपनी ही नहीं बल्कि तुम सबकी भी फिक्र है। देखिए सियासी कंडेंस। और जो सबसे आखिर हथियार सबसे बड़ा हथियार उसने रखा हुआ उनके सामने मजीद यही है तुम्हारे पिछले बुजुर्गों और तुम्हारे देवी देवताओं को भी बुरा भला और जहन्नमी कहता है और ये कि कहे मेरी कौम के लोगों मैं ये सब कुछ तुम्हारी भलाई के लिए कर रहा हूँ, मैं जो भी कर रहा हूँ तुम्हारी भलाई के लिए कर रहा हूँ। ये उसने कौम को भड़काने के लिए उकसाने के लिए ये सारी बातें उसने कौम के सामने हर दौर में मैंने कहा कि ये होता इब्तिदा से तारीख में कुफार की जो है तो दो बातें साबित होती हैं हमेशा से, ये कि हर नबी के मुकाबले में कुफार सरदारों के बादशाह और फिरौन की मिस्र यही कहा कि ये नबी नहीं बल्कि हमारे जैसे आम इंसान और आम बशर है। हर दौर में ये होता मैं इसकी तफसील करूँगा हर दौर में, लिहाजा ये जादूगर है और हमारी सरदारी या सल्तनत छीनना चाहते हैं और खुद यहाँ के सरदार बनना चाहते हैं, ये सल्तनत चाहिए ये कोई नबी नहीं है ये जादूगर है और ये सल्तनत के भूखे हैं, इनको सल्तनत की हवस है, ये चाहते हैं कि ऐशो आराम से इनकी ज़िंदगी गुजरे इसलिए ये सब जादू दिखा रहे हैं। लिहाजा हर दौर में ये होता है। दूसरा ये कि कुफार हमेशा अहले ईमान को गुमराह करने के लिए अहलुल्लाह और अम्बिया औलिया अम्बिया इकराम औलिया इकराम जो है तो इनके लाए हुए दीन के खिलाफ इनके मुजज़ात और इनकी करामात के खिलाफ जो है तो बकवास करते हैं, ये इनका तरीका है। अब समझ लो ये तरीका किसका है, कुफार मुशरिकीन का है, यहूदियों का यही तरीका है, नसरानियों का यही तरीका है, हनूद का यही तरीका है, फिरौनी ज़हानत नमरूदी ज़हानत हामानी ज़हानत इन सब का यही एक नज़रिया है कि हर नबी या वली जो भी एक खुदा वादुल्ला शरीफ की तरफ दावत दे सबसे पहले उसकी ज़ात पर हमला कर, ये साबित करो कि ये कोई नबी नहीं ये कोई वली नहीं ये जो दिखा रहा है वो मुजज़ा नहीं वो करामत नहीं ये जादूगर है ये हमारे जैसा आम इंसान है ये हमारे जैसे आम बशर है ये कुछ नहीं कर सकता इसे कोई इख्तियार नहीं है और यही तरीक़ेकार आजकल के वहाँ को तो समझिए ज़हानत और ये अकाइद किसके हैं, ये कुफार मुशरिकीन की ज़हानत है, ये यहूद और नसारा और जो है तो हुनूद की और फिरौनी ज़हानत है। फिरौन ने जो बातें अपनी कौम के सामने रखी जिसमें इन तीन चीज़ों पर खास तौर से तो मुझसे पर बात करूँ, फिरौन ने लोगों को ये कहा कि ये एक जादूगर है और ये जादू के जोर पर हमें मुल्क से निकाल करके खुद काबिज होना चाहते हैं, दूसरी ये कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ तुम्हारी भलाई के लिए कर रहा हूँ, और तीसरी बात जो देखनी है कि ये तुम्हारे देवी देवताओं को बुरा भला कहता है। ये तरीका ये तीन बातें जो हर दौर पर होती चलती, अगर आप तवारीख को पढ़े अम्बिया सलाम की तो आप देखें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ज़माना सबसे पहले रसूल जो काफिर कौम की तरफ भेजे
और मैंने बताया कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जिन बुतों की पूजा होती थी वो पाँच वता यहूस यहू नसर, इन पाँच बुतों की जो है तो बंदगी होती थी, वो काफिर कौन थी। ये पहले रसूल है जो काफिर कौन की तरफ भेजे, आपने उस कौम को समझाया, लेकिन कौम ने क्या कहा, ये हमारे जैसे बच्चे, ये तो हमारे जैसे आम इंसान, ये अभी क्या समझाएंगे और क्या बतलाएंगे। आपने उन्हें डराया कि देखो अगर नहीं मानोगे तो अजाब ही लाई आएगा, अगर नहीं मानोगे तो फिर एक ऐसा तूफान आएगा कि सब खत्म हो जाएगा। उन्होंने मूर सलाम का मजाक उड़ाया, आपके मुजिजों को झुकाया, आपने कश्ती बनाई, जब आप कश्ती तैयार कर रहे थे तो मूर सलाम का मजाक उड़ाने लगे, उस कश्ती का मजाक उड़ाने लगे। अल्लाह उनको जो मजदूर था वो होकर गिरा। कौम ने यह कहा कि नूह को चुनू पागल हो गए, नूह दीवाने हो गए, मजनून हो गए, इसे शहर के बाहर निकाल दो, इन्हें इस बस्ती से बाहर कर दो। ये उनका इनारा था, ये उनका तरीकेकार था, बाकी जो अल्लाह को मंजूर था वो होकर रहा। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती तैयार की, तूफान आया और आप और आपके मानने वाले तो सलामत रहे, उसकी कौम तमाम बर्बाद कर दी। दौर आया अतना इब्राहिम खलील नबी, क्या हुआ उस दौर में भी सूरज की परस्तिश, चांद की परस्तिश, सितारों की बंदगी, दिगर मज़ाहिर खुदावंदी को पूजा जा रहा। हजरत इब्राहिम सलाम ने कौम को समझाया कि शिर्क है, ये गलत है, एक रब की बंदगी करो, एक खुदा को पूजो, कौम आपके खिलाफ हो। कहने लगी कि इब्राहिम तो पागल हो गए, ये तो हमारे जैसे इंसान है और ये अपने आप को नबी कहते हैं, अपने आप को जो तो रसूल कहते हैं, इन्हें बस्ती से बाहर करो, हम इनकी बात नहीं मानेंगे। यहाँ तक कि जब मामला हाथ से बढ़ा और आपने उनके बुतों को तोड़ा, तब जो है सब एक जगह जमा होकर के एक नारा उन्होंने लगाया, आलू कहने लगे हर रिपू इन्हें जला दो, वंशु आदि खत्म, और अपने मातों की अपनी खुदाओं की जो तो मदद करो, इनकुन तुम फायदी, अगर करना है तो ये करो, अगर तुम कुछ करना ही चाहते हो, अपने देवी देवताओं की मदद करना चाहते हो तो फिर इब्राहिम को चला। यह आखिरी हरमा हर दौर में होता, नबी के साथ, वली के साथ, हर हक परस्त के साथ, जब मरते मुकाबले उन पर गलबा नहीं पाते तो फिर यही करते थे, खत्म करो, बूढ़े सलाम को बंद करने की साजिश हो। हजरत इब्राहिम सलाम को नारे मुलूक में रहा गया, अल्लाह ताला ने अपने फजलों से बचा लिया, पूरी कौम को जो तो तबाह किया गया, एक रिवाज के मुताबिक आसमान से आग बरसाई गई, उस कौम को खत्म कर दिया गया। हजरत लूत अलैहि सलाम का जमाना आया, कौम पर फेही में मुब्तला हुई, लूत अलैहि सलाम ने बहुत समझाया, लेकिन कौम ने कहा ये तो हमारे जैसा इंसान है, हमको समझाता है, अपने आप को नबी कहता है, इसे शहर के बाहर करो, इसे बस्ती से बाहर निकाल दो। यहाँ तक कि सलाम को सताया गया, उनको छिटाया गया, क्या हुआ, अल्लाह ने आसमान से पत्थर बरसाए, पत्थरों की बारिश हुई, हर पत्थर पर हर काफिर का नाम लिखा होता, वो पत्थर उसी को जाकर लगता, एक काफिर हरम में जाकर के छुप गया, वो पत्थर आसमान में रुका रहा, जब वो हरम से बाहर निकला वो पत्थर जाकर उसको, कुदरत का था, कुदरत का एक तरीकेकार है, जिसने नबियों को झुकाया, नबियों को तकलीफ दी, नबियों को सताया, अल्लाह ताला इसी कौम को तबाह बर्बाद कर देता है। दौर आया मूसा अलैहिस्सलाम को सलाम का, मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को समझाया, आपके दौर में भी फिरौन खुदा पर बैठा, अपने आप की बंदगी करवाने लगा, लोग दीगर बहू को पूज रहे हैं, सूरज को सूर्य देवता माना जा रहा है, बड़ा देवता कहा जा रहा है, आपने बताया शिर्क है, ये सही नहीं है, लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम को भी सताया गया, आपको भी मारा गया, उनको भी जो तो ये कहा गया कि इनको भी कत्ल कर दिया जाए, इनको भी यहाँ से निकाल दिया, आप सुन ही रहे हैं, पूरी कौम ने एक साथ होकर के फैसले लिए कि पहले इनके खिलाफ सारे मामला लाओ और उसके बाद मूसा को कत्ल करो। लेकिन आप सुनेंगे आगे कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने गलत कहा था और पूरी की पूरी कौम जो है तो जदोगर्द कर दी गई, फिरौन अपने हवालियों के साथ जो है तो मिस्र जब दरियाए नील को डुबो दिया गया। हर दौर में होता चला, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना है, हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी लोग नाक मनाक हुबल इनको पूछ रहे हैं, हुजूर ने इन्हें समझाया कि ये शिर्क है, ये सही नहीं है, एक खुदा की बंदगी करो, एक रब को मानो, उसी के आगे अपने सर झुकाओ, लेकिन कौम आपके खिलाफ हो, आपको बुरा भला कहने लगी, कहने लगी तो हमारे जैसे इंसान, हमारे जैसे आम मशर है, ये अपने आप को नबी कहते हैं, ये अपने आप को रसूल कहते हैं, हम इनकी बात क्यों कर माने, ये हमारे बाप दादाओं के दीन को बुरा कह रहे हैं, हमारे पुराने देवी देवताओं की बुराई कर रहे हैं, उन्हें बुरा भला कह रहे हैं। कौम के बड़े बड़े सरदारों ने अबू जहल अबू लहब उमैया बिन खलफ की एक जगह जमा हो गए, कहा कि तो मोहम्मद के खिलाफ कार्रवाई की जाए, ना क्या करें, इसलिए कि वो तो जिस कबीले के हैं वो कुरैश के हैं, कुरैश के बड़े एहसानात हैं और इस वक्त तो कुरैश का गलबा भी है, अगर हम उनके साथ भी नारवा शुरू करेंगे तो फिर हमारी खैर नहीं, तो क्या करें, बोले पहले उनको लालच दी,
लिहाजा यहाँ मामला थोड़ा बदला। अब हुजूर की बारगाह में आए सब के सब और कहने लगे अबू तालिब से कि अबू तालिब तुम अपने भतीजे को समझाओ, अगर वो सरदारी चाहते हैं तो हम उनकी सरदारी कबूल करने के लिए तैयार हैं, अगर वो चाहते हैं कि उन्हें अरब का सबसे बड़ा सरदार तस्लीम कर लिया जाए तो हम इस बात के लिए राजी है कि हम उन्हें अरब का सबसे बड़ा सरदार मान लेंगे, अगर वो ये चाहते हैं कि उनके कदमों में दौलत के अंबार लगा दिए जाए और अरब के सबसे अमीर शख्स वो हो तो हम इसके लिए भी तैयार हैं, हम उनके कदमों में दौलत का ढेर लगा देंगे, अगर वो ये चाहते हैं कि उनके निकाह में अरब की सबसे हसीन और जमील और खूबसूरत औरत उनके निकाह में हो तो हम वो भी करने के लिए तैयार हैं, लेकिन अपने भतीजे को समझाओ वो जिस दीन की तब्दील कर रहा है उसको रोक दे, वो अपनी तब्दील से बाज आ जाए, हम उसकी हर बात मानने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये बात कभी कभार न करेंगे। अबू तालिब ने हुज़ूर इस्लाम के सामने जब ये मसला रखा, ये बात रखी, मेरे आका इस्लाम ने बड़े प्यारे अंदाज में फरमाया कि चचा जान, अगर ये लोग मेरे एक हाथ में सूरज और दूसरे हाथ में चांद ला कर रख दे तब भी मैं इस्लाम की तब्दील से बाज ना हो। नबी का तो फर्ज मनसब ही यही होता है कि वो लोगों को एक खुदा की तरफ दावत दे, अरे उन्हें इस दुनिया की हुकूमत की कोई गर्ज नहीं होती, ये तो उनके कदमों में पड़ी होती है, जिसे अल्लाह ने पूरे मुल्क का बादशाह बनाया हो, जिसे अल्लाह ने रहमतुल आलमीन बनाया हो, जिसे अल्लाह ने मालिक कायनात बनाया हो, जिसे अल्लाह ने जन्नत का मालिक बनाया हो, उसे इन चीज़ों की क्या जरूरत है, उसे इन दरहम व दीनार की क्या जरूरत है, उन्हें भला इसकी लालच क्या है कि वो सल्तनत करे हुकूमत। तो अम्बिया इस्लाम के साथ हर दौर में ये होता रहा, ये तारीख रही है कि हर दौर में बातिल जब हक पर गलबा नहीं पाता तो फिर वो यही सबसे घटिया दर्जे की हरकत जो हर नबी के साथ होता आया वो हुजूर के साथ भी, कहने लगे कि अब पानी सर से ऊंचा हो गया, मोहम्मद हमारी कोई बात मानने को तैयार नहीं है, अब सबसे आखिरी हरबा बचता है कि इन्हें कत्ल कर दो, लिहाजा हर कबीले का एक एक शख्स लो और एक साथ मिलकर वार करो ताकि किसी एक पर जो तो इल्जाम ना आए, और फिर जो है इस तरीके से उनके जो खानदान वाले लोग हैं वो अब हमसे बदला नहीं ले सकते। जब कत्ल की साजिश बन गई, अल्लाह ने अपने हबीब को हिजरत का हुक्म अता फरमाया और अल्लाह ने अपने हबीब की हिफाजत फरमाया। बताने का मकसद ये है कि हर दौर में बाती हक पर गलबा पाने की भरपूर कोशिश करता है, उसे दबाने की भरपूर कोशिश करता है, और जब नाकाम होता है तो फिर वो यही तरीके इख्तियार करता है कि किसी तरीके से उसको जलील और रुसवा किया जाए, या फिर सबसे आखिरी और निचले दर्जे का यही कि उसको कत्ल कर दिया जाए ताकि इसका नाम और निशानी न रहे, रही ना रहे बास ना बचे बास। ये उनका तरीका था, तो यही फिरौन ने किया, अपनी कौम से अपनी कौम को भड़काने लगा, कहने लगा कि देखो फिरौन ये जो है मूसा जादूगर है, वो तो जादू के बल पर जादू के जोर पर तुमसे तुम्हारा मुल्क छीनना चाहते, और अगर ऐसा हो गया वो मुल्क के बादशाह बन गए तो फिर तुम्हारी हुकूमत तो गई गई, तुम्हारे ओहदे भी चले जाएंगे, और आज जो बनी इसराइल जिंदगी की जिंदगी गुजार रहे हैं वो जिंदगी तुम गुजारोगे और बनी इसराइल तुम्हारे ओहदों पर आ जाए। अब अगर आज के दौर के हालात से मैं इसका मुवाजना करूं तो इस दौर का फिरौन और उसका जो साथी हमान है उनका यही तरीक़ेकार है कि मुसलमानों को किसी भी तरीके से डराओ दबाओ, या तो उन्हें एनआरसी के जरिए सीए के जरिए मुल्क से बाहर करो, ये लोग उन्हें कत्ल करो, अगर ये दोबारा मुल्क पर काबिज आ गए तो फिर ये जो तो तुम्हारे ओहदों पर आ जाएंगे। इसलिए कौम को भड़काया जाता है, कौम को उकसाया जाता है, ये वो सबसे खतरनाक जहरीला हथियार है जो हर दौर में इस्तेमाल हुआ है, हर दौर में हर जालिम ने और हर बागी ने और हर नफ्स परस्त ने इस हथियार को इस्तेमाल किया है अपनी हुकूमत बचाने के लिए। यही फिरौन ने किया, यही नमरूद ने किया, यही हवान ने, यही जो है तो अबू लहब अबू जहल उमैया बिन खलफ ने किया, आल हर्रिकु ये जला दो वंसु आलिहतकुम, ये वो नारा है कि जो कौम की असलियत को उभारता है, जो कौम को जो है तो बरगलाता है, कौम के अंदर मुनाफिरात पैदा करता है और उसे अपने मद्दे मुकाबले के सामने ला कर खड़ा करता है, इनके मजहबी असलियत वो जज्बा है कि इंसान में अगर ये बेदार होता है तो उसकी अकल मांद पड़ जाती है, इंसान अपनी जान माल पर बात आ जाए तो इतना दीवाना पागल नहीं होता जितना कि उसके मजहब पर बात आ जाए, जब उसे मजहब के नाम पर उछाया जाए बहकाया जाए भड़काया जाए तो वो सब कुछ सोचने समझने की सलाहियतों को बालाए ताक रख देता है, वो ये नहीं सोचता कि मेरा अपना खुद का नुकसान होगा, मेरी अपनी जान भी जाएगी, मेरे अपना घर बार भी लूटेगा, आज महंगाई हद से बढ़ रही है, आज जो है तो किस तरह हालात से पूरा मुल्क गुजर रहा है ये वो भी समझ रहे हैं,
आज के दौर के फिरौनी भी इस बात को समझ रहे हैं कि हमारा फिरौन जब तख्त पर बैठकर महंगाई बढ़ा रहा है, अब ये जो पेट्रोल के दाम, ये जो गैस सिलेंडर के दाम, ये फला के दाम और ये जो सब कुछ हो रहा है, इससे नुकसान सिर्फ तो उनको नहीं हमको भी है, लेकिन उनकी आंखों पर जो कहेंगे अंधभक्ति की पट्टी बंधी हुई है, क्योंकि उनके मजहबी जज्बात को उभारा गया है कि देखो ये अगर काबिज आ गए तो फिर ना तुम्हारे मोहदे रहेंगे ना कुछ रहेगा। हाँ, अगर हम उनके ऊपर काबिज रहे, फिरौन ने कहा कि अगर मैं बादशाह बना रहा तो तुम्हारे मोहदे सलामत रहेंगे, तुम्हारे जो मामला सलामत रहेंगे और तुम्हें इसी तरीके से मैं नवाजता रहूँगा। इसी तरह आज के दौर में फिरौन कहता है अगर मेरी कुर्सी सलामत रही तो फिर हिंदू राज आएगा, हिंदू जो है मुल्क जो है तो ये जो है तो हिंदू राष्ट्र बनेगा और जो है तो राम मंदिर बनेगा। इस तरह से कौम को बरगलाया जाता है, उकसाया जाता है, भड़काया जाता है और मजहबी मुनाफरात में मुबतला होती है और वो ये नहीं सोचती कि नुकसान हमारा भी हो रहा है। और मध्य मुकाबले के बारे में तो बिल्कुल वो ऐसी अंधा दूर हो जाती है कि फिर लड़ भिड़ने को तैयार हो जाती है। अब चाहे कुछ भी हो, एनआरसी लाओ, सीए लाओ, महंगाई लाओ, कुछ भी करो, लेकिन इनको निकालो। बस ये है मजहबी कौन, क्योंकि ये जो चीज़ है ये तुम्हारे देवी देवताओं को बुरा है। ये बड़ी खतरनाक जहर है। हिरोशिमा नागासाकी पर गिरा हुआ बम भी इतना नुकसान न कर सका जितना नुकसान जहरों में पड़ने वाला ये जहर कर रहा है, क्योंकि नस्लें हमेशा के लिए तबाह बर्बाद हो जाती और अपनी आने वाली नस्ल को यही दर्ज देती है कि हमारा दुश्मन है, इससे हमें जंग ही करनी। वो मुल्क जो कभी भाईचारे का गहवारा कहलाता था, वहां पर ये नफरत की फिजा जो है तो कायम कर दी, नफरत की जो आग लगाई गई जहनों के अंदर वो जहर डाला गया कि देखो ये तुम्हारी देवी देवताओं को बुरा भला कहती, इसलिए जो है तो ये होना नहीं, इनको तो मुल्क से निकाल बाहर करना है। अब पूरी कौम जो है तो एक हो चुकी, कोई फिरौन सा जो फिरौन ने किया उसे तभी दरअसल उसे न फिक्र कौम की थी ना जो है तो उसे उनके मुर्दों की थी, उसे फिक्र अपने तख्त की थी कि अगर मूसा जो है तो काबिज आ गए और मूसा गालिब हो गए तो मेरी हुकूमत चली जाएगी, मेरा ऐशो आराम चला जाएगा, मेरा तख्त ताज, मेरी खुदाई, मेरी शान शौकत चली जाएगी। तो उसे फिक्र अपनी और अपनी कुर्सी की थी, उसे कौम की कोई फिक्र नहीं, लेकिन कौम को भड़का यही आज हो रहा। यही जो है तो हर पॉलिसी, हर लीडर की, हर सियासी इंसान की पॉलिसी होती है, उसे अपनी हुकूमत बचानी होती है, उसे अपनी कुर्सी बचानी होती है, इसलिए वो आवाम का नाजायज इस्तेमाल करती है, उनके जज्बात से खेला जाता है, उनके अंदर मजहबी चीज़ों को जो है उनके मजहबी जज्बात को उभार कर उनके दरमियान मजहबी मुनाफरात फैलाए जाते हैं ताकि कौम लड़े भिड़े और हमारी हुकूमत चलती रहे, हमारे सियासत चमकती रहे। यही अंग्रेज़ों ने किया, अंग्रेज़ों को अपनी कुर्सी बचानी थी, क्या लड़ाओ और हुकूमत करो, ये उनका नारा था, ये उनकी पॉलिसी, उन्होंने यही किया। इधर हिंदुओं को जो तो कह दिया कि जिस बम को जो तो बनाया गया है इसमें गाय की चर्बी का इस्तेमाल होता है, क्योंकि उसको तो जो बम होता था उसको मुँह से तोड़ करके जो तो फेंका जाता था, तो बोले इसमें गाय की चर्बी है, वो हिंदू के लिए जो है तो बिल्कुल जायज नहीं उनके लिए, क्योंकि उसमें गाय को अपनी माता माना, और मुसलमानों से कहा गया इसमें सुअर की चर्बी, ये मुसलमानों की हराम। इस तरह दोनों कौमों का आपस में लड़ा और इनको लड़ा करके हुकूमत, ये अंग्रेजों की पॉलिसी, यहूदों का सारा का तरीके कहा, हर दौर में हम आदमी का यही तरीके का। आज भी जो है तो आज की भी सियासी फिरौन का यही नजरिया है कि बस कौम को लड़ाओ, ये आपस में लड़ भिड़ते रहेंगे और हमारी हुकूमत चलती रहेगी। अपनी कुर्सी बचाना है, अपनी हुकूमत बचाना है, तो इसी तरीके को हर दौर में हर बातिल जो है तो इस्तेमाल करता है। आज इस मुद्द की फिजा को अगर आप देखें तो यहाँ पर मुख्तलिफ मजाहिब के लोग, हिंदुस्तान वो मुल्क है कि जहाँ पर कई हजारों मजाहिब के मानने वाले लोग मौजूद और इनके दरमियान आज से कई साल पहले जो मामला थे वो भी आपके सामने, और आज के दौर का जो माहौल है वो भी आपके सामने, पिछली तवाली को भी पढ़े और आज के मौजूदा हालात को भी देखें तो आप खुद महसूस करें कि वो दौर क्या था, ये दौर उस दौर के लोग फिरौन वगैरह ने भी जो है तो जो सियासत इख्तियार की थी, आज का फिरौन भी ऐसी ही सियासत पर अमल करता है। आज भी मजहबी मजहब के नाम पर लोगों को लड़ाया जाता है, यही यहूद नसार कि अगर किसी तरीके से जब वो इस्लाम पर गालिब नहीं आए और इस्लाम की हुज्जत उन पर गालिब आ गई, कुरान ने कहा कि यहूद और नसारा तुम्हारे हक में जो है तो कभी भी खैर खाम नहीं हो सके। यहूद
ये जो है तो कभी भी तुम्हारे खैर का नहीं, हमेशा से ये मुसलमानों के दुश्मन रहे और ये हर वो तरीका ढूंढते रहे कि किस तरह से मुसलमानों को जो है तो ख़त्म किया जाए हर दौर। लिहाजा यहूदियों की कई पॉलिसियाँ जो है इस मामले में अमल में लाई और हर मैदान में वो मार खा गए। फिर उन्होंने जब देखा कि मुसलमानों के खिलाफ इतना आसान नहीं है, अगर इनसे हम मुनाज़रे करें तो भी हार जाते हैं, मुबाहला करें तो भी हार जाते हैं, मुजादला करें तो भी हार जाते हैं, इनसे जो है तो जंग करें जिहाद करें तो भी हार जाते हैं, तो अब करें तो क्या करें। इसलिए इन्होंने एक आखिरी वही पॉलिसी अख्तियार इन्हें लगा, इन्हें खुद आपस में दसों गिरफ्तार कर दो। इसके लिए उन्होंने चंद लोगों को खरीदा और उन्हें मुस्लिम के नाम पर जो है तो मुसलमानों में छोड़ दिया, जो बराए नाम मुस्लिम रह करके मुसलमानों में मजहबी मुनाफिरात फैलाते रहे, जिन्होंने इस्लाम के अंदर फिल्मों की बुनियाद रखी। सबसे पहले जो इंसान खरीदा गया वो इब्ने अब्दुल वहाब नजदी था। इब्ने अब्दुल वहाब नजदी को इस मकाम के लिए चुना गया कि तुम मुसलमानों के अंदर फिरके बनाओ, मुसलमानों के अंदर तफरीक पैदा करो। लिहाजा उसने किताब लिखी किताब तौहीद, उसी किताब का हिंदुस्तान में उर्दू में तर्जुमा किया मौलवी इस्माइल तहरीरी, जो आज इमाम वहाबिया कहलाता है, और उसकी इस किताब की ताईर में तमाम उलमाए देवबंद जो है तो सामने आए। अब वो किताब क्या है, बस उसकी एक झलक मैं आपको दिखा दूँ उस किताब के बारे में, खुद उस मुसन्निफ ने क्या कहा। इस्माइल तहरीरी ने खुद अपनी किताब तक़वियतुल ईमान के बारे में लिखा, अरवाह सलासन के बाद लिखी हुई है कि मेरी इस किताब में ज़रा तेज़ अल्फाज आ गए और शिर्क खफी को शिर्क जदीद दिया गया, मुमकिन है कि इस किताब की इशाअत के बाद शोरिश ज़रूर होगी मगर उम्मीद है कि लड़ भिड़ कर एक हो जाएंगे। ये उस किताब के मुसन्निफ का खुद का बयान कि मेरी इस किताब में बाज़ अल्फाज तेज़ आ गए सख्ती के आ गए और जो छोटा शिर्क था मैंने उसको बड़ा शिर्क लिख दिया, जो बात ऐसी मामूली थी मैंने उसको बहुत बड़ा चढ़ाव लिख दिया है। उम्मीद तो ऐसी है कि ये किताब जब छपेगी और मंजर आम पर आएगी तो आपस में झगड़े ज़रूर हों और लेकिन एक वक्त तक झगड़ा होगा लेकिन उसके बाद लड़ मिल करके लोग एक हो जाएंगे, ये उसने खुद कहा। अब देखना ये है कि उस किताब में ऐसा क्या लिखा गया, वो कौन से तेज़ अल्फाज हैं कि जिनकी वजह से झगड़ा हुआ और वो झगड़ा किसके दरमियान हुआ और क्या आज तक वो झगड़ा ख़त्म हुआ। तो अगर इसके जायजे की सवालों के जवाब के लिए आप किताब का मुताला करें तो आप पाएंगे कि उस किताब में लिखा हुआ है कि माज़ अल्लाह हर नबी और वली खुदा की शान के आगे चमार से ज़्यादा ज़रूरी है, हर नबी और वली खुदा के सामने ज़र्रे नाचीज़ से कमतर है, नबी मर कर मिट्टी में मिल गए वो हमारे बड़े भाई की तरह है, उनकी तहज़ीब काम इंसान के जैसी करो, उन्हें किसी बात का इल्म नहीं जिसका नाम मोहम्मद या अली है वो किसी बात का मालिक और मुख्तार नहीं। ये किताब मैंने खुद पढ़ी मेरे पास मौजूद है। अब इससे साबित क्या होगा, ये किताब किसके खिलाफ लिखी है, यहूदियों के खिलाफ लिखी है कि ये नसरानियों के खिलाफ है कि ये हिंदुओं के खिलाफ है, नहीं बल्कि ये खिलाफ है हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और असमत। ये किताब ये झगड़ा हुज़ूर अलैहिस्सलाम तस्लीम के साथ बराह रास्त है और दरमियान में इमाम अहले सुन्नत और तमाम सुन्नी उलमा इमाम नस्रत आला हज़रत की क़यादत में सिर्फ अपने आका की दिफा में मंजर आम पर आ चुके, वो तो सिर्फ अपने आका का दिफा कर रहे हैं कि ये गलत है, मेरे नबी पर इल्ज़ाम है, अल्लाह ने हुज़ूर को इख्तियार अता फरमाया, वो नबी है वो रसूल है, अल्लाह की सरदार कदम शान है ये, इंसान है इंसान इंसान है ये, और आप तो ईमान बताता है इन्हें और ईमान ये कहता है मेरी जान है। तमाम उलमाए सुन्नत आला हज़रत की क़यादत में अपने आका का दिफा कर रहे हैं, अपने आका की तरफ से जवाब दे रहे हैं। तो जंग तो ये है कि एक तरफ उलमाए देवबंद है दूसरी तरफ हुज़ूर की इज्जत है हुज़ूर की असमत है, झगड़ा तो उनके दरमियान है और अहले सुन्नत दरमियान में अपने आका की तरफ से जवाब दे रहे हैं, लेकिन इसे नाम दे दिया गया मज़हब मुनाफ़िरात।
अब हुआ ये कि अलग अलग यहाँ से तफरके बनना शुरू हुए और फिर हर कोई अपनी अपनी किताब लिखने लगा। किसी ने कह दिया कि हुजूर खातमुन नबीयीन नहीं, किसी ने कह दिया कि हुजूर के जैसा इल्म जानवरों को भी है, किसी ने कहा हुजूर से ज़्यादा इल्म शैतान मलक को भी है माज़ल्ला। तो ऐसे ऐसे अकीदे लिखे गए, लिहाजा अलग अलग जमातें बनती चली गई, फिरके बनते चले गए और उम्मत आपस में दस्तों मिलेगा। और यहूद का जो मंसूबा था, यहूद ने जो चाहा था वो हो गया कि हम मुसलमानों पर तो ऐसे गालिब ना आए, अब ऐसे ज़रूर गालिब आए। और जो इस्माइल लहमी ने कहा था कि लड़ भिड़कर एक होंगे, आज तक उम्मत लड़ रही है इन अकाइद पर, आज तक स्टेज से लेकर आवाम तक ये जो मसलकी इख्तलाफ है ये किस आज तक खत्म नहीं हुआ, आज तक ये इख्तलाफ खत्म नहीं हुआ, आज तक ये लड़ाई और झगड़ा खत्म नहीं हुआ। और उम्मत के अंदर ये जो फसाद डाला गया, ये जो बीज बोया गया, ये उसी जानत का नतीजा है जो फिरौन ने किया था, जो फिरौन ने कहा था ये वही है। वैसे ही ईमानदार जो तो बस आवाम के जज्बात को उभारो और अपने बदले मुकाबले के सामने लाकर खड़े कर दो। जिस तरह शतरंज में होता है कि बादशाह तो खुद अपने खाने में होता है, वो तो खुद अपने तख्त पर बैठा होता है, अपने प्यादों को आगे रख दे। शतरंज अगर आपने देखे होंगे, खेले होंगे कभी तो देख, तो उसमें प्यादों को आगे बढ़ा दिया जाए और बादशाह खुद सलामत रहे। ऐसा ही बस हर सियासी शख्स का नजरिया होता है कि अपने मफाद के लिए किसी को अपना नहीं समझते, बल्कि अपने मफाद के लिए हरेक को जो इस्तेमाल करते। तो इस जहनीत को समझें और देखें कि हर दौर में यह तारीफ है, इसलिए मुसलमानों को भी चाहिए कि वो अपने अखलाकी मियार को भी बदलें, अपने आमाल अपने किरदार को बदल करें, अपने रब को राजी करें। मूसा अलैहि सलाम को अल्लाह ने गलबा अता फरमाया इसलिए कि वो एक रब की बंदगी कर रहे थे, उन्हें अपने रब पर पूरा पूरा यकीन और भरोसा था, वो शरीयत पर मजबूती के साथ कायम थे। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के सामने लड़ गए, कुफ्र के सामने खड़े हो गए, चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन मैं तो इस्लाम की तबलीग से बात ना आऊँगा। हर दौर इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु यज़ीद के सामने खड़े हो गए, मेरा सर लेनाई ले ले लेकिन मेरा हाथ मैं नहीं दे सकता उसी इमाम हुसैन ने। और हर दौर के हर वली पैगंबर ने हमें यही दर्श दिया कि हक की खातिर जम कर खड़े हो जाओ, वक्त पड़ा तो अल्लाह आसमान से फरिश्तों की फौज मुला। लेकिन अफसोस यही है कि मुसलमान खुद जिस पस्ती में पड़ा हुआ है, जिस गंदगी में पड़ा हुआ है, जिस जिहालत में पड़ा हुआ है और जिस जो है तो मामला को आज वो गुजार रहा है जिंदगी को, वो ऐसी जिंदगी है कि हम कह नहीं सकते कि ये मुसलमान। शोर है कि वो गए मुस्लिम नाबूद, हम कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद, वजह में तुम हो नसारा तो तम तुम में हुजूर, ये मुसलमान जिन्हें देख शर्मा लिया। ये आज हमारा तरीक़ेकार है, अगर आज भी मुसलमान सही मानों में हो जाए, मुसलमान हो जाए तो कुरान कहता है भाई तुम इन कुन तुम मोमिनीन, हम तुम्हें को गालिब करेंगे, हम तुम्हें को सरबलंद करेंगे, हम तुम्हें को तख्त ताज पर लाकर बिठाएंगे, जैसे उस फिरौन को हमने वो दिया था और मूसा को हमने जो तो गलबा दिया था। आज भी अगर तुम हमारी शरीयत पर अमल पैरा हो जाओगे, ये वक्त का फिरौन भी हटाया जाएगा, ये भी गर्व होगा, इसे भी मौत आनी है, ये कोई हमेशा के लिए पैदा नहीं किया गया है, इसको और इसके जैसी जहानत रखने वालों को हम अजाब से हलाक करेंगे। शर्त है मुसलमानों तुम मोमिन काम हो जाए। ये जरूरत है आज कि हम अपने आप को दुरुस्त करें। मेरा मकसद हालात और वाकियात और पुराने वाकियात और नए हालात को बताने के लिए कि कौन समझे अपने मकसद मकाम को, अपनी अजमत को, हम क्या है। अल्लाह ने हमें खलीफा बनाया ज़मीन का, के फरिश्तों में ज़मीन पर अपना नायब बना रहा, खलीफा बना रहा, अशरफुल मखलूकात मैं इंसान को बना रहा हूँ। और मोमिन मुसलमान जो कि अल्लाह का खलीफा है इस ज़मीन पर, अपनी अजमत को पहचानो, जब तक एक भी ईमान वाला जिंदा है कयामत नहीं आ सकता। एक मोमिन की शान ये है, लेकिन वो मोमिन कौन है, हम जैसा नहीं है। वो मोमिन तो वो है जो तकवा व तहारत से मालामाल हो। जब तक ऐसा मुत्तकी परहेज़गार मोमिन जिंदा है, एक भी है, तो पूरी बड़ी से बड़ी कयामत को रोकेंगे। तो एक मोमिन इतनी बड़ी कयामत को रोक सकता है। मुसलमानों को लाखों की तादाद में एक फिरौन का मुकाबला नहीं कर सकता। फिरौन का यही तरीक़ाकार था कि लोगों को मूसा के खिलाफ जो तो लेकर गया, लिहाजा कौम को भड़काया गया, तुम्हारी देवी देवताओं को बुरा कह दिया। आज भी यही किया जा रहा है, यही बताया जा रहा है कौम कि देखो ऐसे किया जा रहा है, अपनी खवातीन को बुरका पहना कर निकाल दिया जाता है, अपने ही लोगों को मुस्लिम बना करके समाज में घुसा दिया जाता है, कोई मुसलमान गलत काम करते, ये सब साजिश है ताकि मुसलमानों को बदनाम किया जा सके।
और ये साजिश का पर्दा उसी वक्त फाश हो जाता है जब मुसलमान खुद सही मानों में अपने आप को पहचाने और शरीयत पर अमल करे और सही मानों में मोमिन बन जाए। तो इंशाअल्लाह इसकी कामयाबी फिर दूर नहीं, ये जैसे वो फिरौन नमरून हामान इनको अल्लाह ने अपने अज़ाब के जरिए हलाक किया, ये भी हलाक होगा, ये कोई हमेशा रहने के लिए नहीं आया। तो लिहाजा अपने आप को पहचाने और सही मानों में मोमिन बने, अल्लाह तबारक तआला हमें खैर की तौफीक अता फरमाए। हज़रात चूँकि मसाइल का सिलसिला शुरू था और किरत से मुतालिक मैंने चंद मसाइल बयान किए थे, आज भी चंद मसाइल सुन लें। किरत यानी कि नमाज में पढ़ना, किरत करना, एक छोटी आयत जिसमें दो या दो से ज़ायद कलिमात हो पढ़ लेने से फ़र्ज अदा हो जाएगा, और अगर एक ही हर्फ की आयत हो जैसे स्वाद नून काफ तो इसके पढ़ने से फ़र्ज अदा ना हुआ अगरचे इसी को बार बार पढ़ना है। तो कम से कम एक आयत पढ़ें, ये फ़र्ज है, ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन है ना, कुरान शरीफ पढ़ने में तजवीद ज़रूरी नहीं, ज़रूरी है, और इतनी तजवीद के कम अज़ कम हरूफ सही अदा हो और गलत पढ़ने से बचना फ़र्ज़ ऐन है। ये जो है तो हर किसी पर नमाज में जब हम कुरान पढ़ते हैं तो उसका सही तरीके से पढ़ना फ़र्ज़ ऐन है, वरना कुरान पढ़ने वाले पर लानत भेजना। अगर हम कुरान तो पढ़ रहे हैं सही नहीं पढ़ रहे हैं, मखारिज सही से अदा नहीं कर रहे हैं, तो वो कुरान पढ़ना खुद हमारे लिए नुकसान है, हमें अज़ाब हो, उसका जो है तो हम पर लानत पड़ी उसकी। तो कुरान को सही पढ़े, तजवीद के साथ पढ़े। लिहाजा सेहत नमाज के लिए फ़न तजवीद का जानना ज़रूरी नहीं है, ये ज़रूरी नहीं है कि आप तजवीद के कवानीन जानें, तजवीद के उसूल जानें, बल्कि ज़रूरी ये है कि आप कुरान को सही पढ़ें। बाज़ लोग होते हैं कि जो सुन सुन करके सही पढ़ना सीख जाते हैं, बहुत सारे लोग हैं जिन्हें तजवीद का इल्म नहीं होता, कौन सा मखरज कहाँ से अदा होगा, मखारिज क्या होते हैं, कैसे होते हैं, कहाँ से अदा होते हैं, तो सबको इसका इल्म नहीं होता, लेकिन कुरान को अगर सही पढ़ लेते हैं तो यही सब, और ये फ़र्ज़ ऐन है कि कुरान को सही पढ़ा जाए। इसलिए अगर अपनी नमाज़ों को सही करना चाहते हैं तो फिर कुरान को सही पढ़ें और अपनी औलाद को दीन तालीम दें, उसे उसके अंदर दीनी शऊर पैदा करें। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को अमल की तौफीक अता फरमाए। दौरान गुफ्तगू गलती में तौबा करता हूँ, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी कुल्लि ज़म्बिन व अतूबु इलैह।